हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है टेक नईम। और आज मैं आपके सामने एक फ़ोन का रिव्यू करने जा रहा हूँ जिसका नाम है 10 और G। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये फ़ोन जिसका नाम है 10.org Qualcomm Snapdragon 626 ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें आता है। इसमें हमें 5.5 इंच की फुल HD डिस्प्ले मिलती है और 13 मेगापिक्सल का ड्यूल रेयर कैमरा मिलता है। साथ में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है और फ्रंट में भी जो है वो LED फ्लैश दी गई है। तो अब अनबॉक्स करके देखते हैं फ़ोन। सो दिस इज द फोन इटसेल्फ। मैंने जो है वो ग्रे कलर में ऑर्डर किया है। इसके अलावा ये फ़ोन ब्लैक कलर में भी हमें मिल सकता है जो कि अमेज़न पर एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है। इसके साइड में वॉल्यूम रोकर्स एंड पावर बटन दिए गए हैं। ये हाइब्रिड सिम स्लॉट, 3.5 mm का ऑडियो जैक और चार्जर और स्पीकर भी नीचे ही दिए गए हैं। बॉक्स की तरफ नज़र डालें तो एक क्विक स्टार्ट गाइड इसमें हमारे साथ हमें मिलती है। एक चार्जर की रेटिंग देखें तो चार्जर जो है वो नॉर्मल चार्जर, ये चार्जर फास्ट चार्जर नहीं है। इसमें हमें चार्जिंग की स्पीड वैसी मिलेगी जैसे दूसरे फ़ोन्स में मिलती है। ये USB केबल और सिम इजेक्टर पिन। तो फ़ोन पे आते हैं। फ़ोन लुक वाइज तो काफ़ी अच्छा प्रीमियम लुक है फ़ोन का। तो ये हमने शुरू किया 10 और G पावर्ड बाय एंड्रॉइड। ये 10 और का बूट एनिमेशन। तो फ़ोन शुरू हो गया है। जल्दी से मैं आपको इसका सेटअप करके बता देता हूँ। ये हुआ नेम मिर्जा। तो क्योंकि ये फ़ोन अमेज़न की तरफ से है तो इसके अंदर अमेज़न का अकाउंट भी हमें, अमेज़न की सारी एप्स हमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड मिलती है। ये सिस्टम एप्लीकेशन। तो ये हो गया हमारा सेटअप कंप्लीट। ये फ़ोन की मेन स्क्रीन, ये ऐप ड्रॉवर। तो चलिए फ़ोन का एंड्रॉयड वर्जन क्या है जो देखते हैं। यहाँ पर हमें 7.1.2 वर्जन एंड्रॉयड का नोगट वर्जन मिलता है। लेटेस्ट सिक्योरिटी पेज 1 अगस्त 2017 का ही है जो काफ़ी लेटेस्ट है। इसके अलावा फ़ोन में हमें 64 GB की इंटरनल स्टोरेज मिलती है जिसमें 58.24 GB अवेलेबल है। सिस्टम 6.52 GB जो है वो कवर करता है फ़ोन की फर्स्ट बूटिंग पर। इसके बाद एप्स में इसमें सारे जो है वो अमेज़न के एप्स ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो प्योरली गूगल का स्टॉक एंड्रॉयड है। यहाँ पर हमें रैम मिल जाती है जिसमें से 1.2 यूज़ की हुई है। साउंड टेस्ट का मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगा आपको। इसका अलग से वीडियो होगा, इसका साउंड का मैं पूरा टेस्ट करूंगा। गेमिंग टेस्ट वगैरह भी जो है आपको मेरे दूसरे वीडियोस में नज़र आएंगे। OTG टेस्ट वगैरह भी मैं करूंगा कि ये फ़ोन OTG सपोर्ट करता है या नहीं करता है। इसके अलावा मैं ये भी बताऊंगा कि इस फ़ोन में आप 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड का एक ही साथ तीनों का कैसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए एक नज़र कैमरे पर डाल के देखते हैं। तो कैमरा काफ़ी अच्छा दिख रहा है इसका।
इसके पिक्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि ये देखिए, इसमें मेन सब्जेक्ट काफ़ी अच्छा नज़र आता है, और जो बैकग्राउंड में वो उसमें वो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड जो है वो ब्लर कर देता है, ताकि जो DSLR वाला जो लुक है वो हमें मिल सके। तो अकॉर्डिंग टू मी ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है, अगर आप चाहे तो इसे ख़रीद सकते हैं। काफ़ी प्रीमियम लुक है, इसका